हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल नॉलेज विद नामदेव में। मैं हूं नीरज गहलोत नामदेव और आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे आपके जो CHSL में जो SSC का जो टाइपिंग टेस्ट होता है उसके बारे में। अपन जो नॉर्मल पॉइंट्स होते हैं वो डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अपना पूरा वीडियो कुछ इस टाइप से होगा। मैं सारी इसमें आपको जनरल डिटेल एक एक पॉइंट्स जो है मैं इसमें क्लियर करूंगा। क्या होता है की डिप्रेशन, क्या होता है स्किल टेस्ट, क्या होता है टाइपिंग टेस्ट, डिफरेंस क्या है इसमें। इसके अलावा टाइम पीरियड है, किस तरीके से होता है, क्या होता है स्पेशल कैरेक्टर नंबर्स। इसमें अक्सर प्रॉब्लम्स आती है क्योंकि यूट्यूब में मैंने बहुत से इसके ऊपर वीडियो देखे थे, लेकिन एक भी प्रॉपर तरीके से जो डिटेल में एक्सप्लेन किए हुए नहीं है अपनी लोकल लैंग्वेज में। और सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है कैलकुलेशन ऑफ एरर। तो इसमें सारी मैंने जो हाफ और फुल एरर्स क्या होती है, उसमें कितने मार्किंग होती है, ये सारी मैंने एरर्स को एक एक डिटेल में डिस्कस करके आपको बताऊंगा। इसके अलावा कितनी एरर इसमें एलो होती है, इसका फॉर्मूला क्या है कैलकुलेट करने का। इसके अलावा जो इसमें डेमो कैसे आपको प्रोवाइड होगा, बैक स्पेस एलो है या नहीं है, पैराग्राफ कैसे चेंज करते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई मीडियम अगर ऑप्ट नहीं किया है, आपने चूज नहीं किया, तो आपके जो पेपर किस लैंग्वेज में आएगा, सारी आपको जो ये नॉर्मल चीज़ें हैं मैं सारी चीज़ आपको डिटेल में बताऊंगा। ये चीज़ें आपको अदर वीडियो में मिलने वाली नहीं है इसलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सारे एक एक पॉइंट्स अपन ले रहे हैं, सारे पॉइंट्स ध्यान से सुनिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले अपन जनरल डिटेल्स में जो सबसे पहला पॉइंट्स लेते हैं अपन। सबसे पहले एक तो दो तरह के एग्जाम होते हैं इसमें। डीईओ पोस्ट होती है, उसके लिए होता है स्किल टेस्ट, और दूसरा होता है पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट और एलडीसी, उसके लिए होता है टाइपिंग टेस्ट। सिंपल वे में बताऊंगा, सारी चीज ध्यान से सुनिएगा। ये जो डीईओ पोस्ट होती है इसमें थोड़ा जो टेस्ट है हार्ड लेवल होता है। वैसे टाइमिंग इसमें 15 मिनट मिलता है। और जो दूसरा एग्जाम होता है एलडीसी, सॉर्टिंग असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट, उसमें वो मिलता है आपको 10 मिनट्स का टेस्ट का टाइम, ठीक है। और आपके इंस्ट्रक्शन में अक्सर आपने देखा होगा इसमें, मतलब आपको जो डीयू पोस्ट होती है 15 मिनट का एग्जाम होता है, उसमें ओनली आपको इंग्लिश में ही देना पड़ता है। उसमें हिंदी और इंग्लिश दो ऑप्शन नहीं होते, आपको इंग्लिश में ही देना होता है, ठीक है। बाकी जो ये एलडीसी और ये दूसरा है उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ऑप्शन होते हैं। तो अब देखते हैं अपन सबसे पहले जो ये 8000 डिप्रेशन पर आवर्स, इसका मतलब क्या होता है। मतलब आपको जो आप एक बार जैसे कि कीबोर्ड पे ए होता है, उसको एक बार प्रेस करोगे तो वो 1 डिप्रेशन माना जाएगा। यानी कि आप जितने भी बटन प्रेस करते हो उसको डिप्रेशन माना जाएगा। इसके अलावा आप जो ये जो शिफ्ट को डिप्रेशन में काउंट नहीं किया जाएगा, क्योंकि शिफ्ट के साथ आप कुछ और जैसे लेटर प्रेस करते हो तो वो दोनों साथ में एक डिप्रेशन ही माना जाएगा। यानी कि शिफ्ट और बैक स्पेस वगैरह ये डिप्रेशन में नहीं आएंगे, लेकिन आप जो स्पेस देते हो, इसके अलावा जो वर्ड्स और टाइप करते हो, वो सारे डिप्रेशन में आएंगे। यानी कि एक वर्ड है जैसे कि राम वर्ड है, राम में 3 वर्ड आ रहा है तो आपको 3 डिप्रेशन माने जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें आपको अगर 1 घंटे में 8000 डिप्रेशन, 8000 की आपको किसी ना किसी तरीके से दबाने की प्रैक्टिस करनी है 1 घंटे के अंदर, तो ठीक है। लेकिन आपका टाइमिंग तो होता है 15 मिनट का। तो इसमें आपको जैसे कि 8000 को आप 4 डिवाइड, इसमें 60 मिनट है, 60 मिनट में 8000, यानी कि 1 आवर में 8000 घंटे होते हैं, 8000 डिप्रेशन दबाना होता है। तो इस तरीके से आपको 15 मिनट में 2000 डिप्रेशन, ठीक है। ये तो 1 घंटे का है, तो 15 इसके हिसाब से 15 मिनट में हो गया आपके 2000 डिप्रेशन। यानी कि आपको 15 मिनट के अल्टीमेटली आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, 15 मिनट में आपको 2000 जो है कीज डिप्रेस करनी है। 2000 बार कीज ABCD जो भी वर्ड्स होते हैं और लेटर होते हैं वो प्रेस करना है आपको 2000 टाइम्स, ठीक है। तब आपके जो ये है मतलब स्पीड मतलब एक तरीके से आप टेस्ट प्रॉपर वे में दे पाओगे। इसके अलावा आपको एक तो ये फॉर्मूला होता है जैसे कि 2000 डिप्रेशन 15 मिनट में करना, या 27 वर्ड पर मिनट आप जब प्रेस करोगे ना, तब इस टारगेट को पूरा कर पाओगे। तो ये दोनों एक ही चीज होती है, आप कंफ्यूज मत होना। या तो 2000 मतलब डिप्रेशन 15 मिनट में आपको प्रेस करना है, या 27 वर्ड पर मिनट, 1 मिनट में आप 27 वर्ड लिखोगे ना,
तब आपके ये टारगेट पूरा होगा। इसका मतलब ये है, ठीक है। और इंग्लिश में होता है, अब इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों होता है, तो इसमें आपको जैसे कि 1 घंटे में 10,500 डिप्रेशन दबाना होता है, तो इसके हिसाब से 10 मिनट में हो गया आपके, क्योंकि आपके टाइमिंग होगा टेस्ट का 10 मिनट का, तो उसके हिसाब से ये 1 घंटे में तो 10 मिनट में आपके 1750 डिप्रेशन आपको दबाना हो गए, ठीक है। यानी कि आपको लगभग इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट आप जो स्पीड करोगे तब ये आपके टारगेट पूरा हो जाएगा, ठीक है। आप 10 मिनट में 1750 जो लेटर से आप डिप्रेस कर पाओगे, आप दबा पाओगे, ये आपको प्रैक्टिस करनी है, इसका मतलब ये होता है। इसके अलावा हिंदी में थोड़ी कम होती है, जैसे हिंदी में आपको टारगेट दिया जाता है 1 घंटे में 9000 डिप्रेशन, यानी कि 10 मिनट में कितना हो जाएगा 1500। आपको अल्टीमेटली 10 मिनट में 1500 बार जो है लेटर्स डिप्रेस करना है, यानी कि आपको 30 वर्ड पर मिनट आप प्रेस करोगे ना, तब ये टारगेट पूरा हो जाएगा। तो ये दोनों एक ही चीज होती है, 1500 या तो डिप्रेशन या 30 वर्ड पर मिनट आप करोगे ना, तो ये आपके मतलब टारगेट पूरा हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दूसरी पॉइंट जो कंफ्यूजन वाला है, स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट, दोनों में डिफरेंस क्या है। जैसे कि मतलब स्किल टेस्ट होता है आपके डीओ पोस्ट के लिए। अब डीओ पोस्ट इसलिए मैंने आपको हार्ड बताई थी, भले इसमें 15 मिनट का टाइम मिल रहा है, लेकिन इसमें स्पेशल कैरेक्टर होता है, स्पेशल कैरेक्टर और नंबर्स। जबकि टाइपिंग टेस्ट में ओनली वर्ड्स होते हैं, जो आपके अल्फाबेट होते हैं ना, लेटर्स ABCD, ये लेटर्स ओनली लेटर होते हैं। इसके अलावा बाकी डीओ पोस्ट में लेटर और जो नंबर्स, इसके अलावा स्पेशल कैरेक्टर, ये सब होता है, इसलिए ये थोड़ा हार्ड माना जाता है। तो ये स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट में डिफरेंस है। सिंपल सा आपको जो LDC और SC और पोस्टल असिस्टेंट है, उसमें आपको सिंपल सा ओनली वर्ड्स दिए होते हैं टाइपिंग टेस्ट में, और स्किल टेस्ट में स्पेशल कैरेक्टर। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, बस दो, ये स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट में डिफरेंस है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है इसमें, कैलकुलेशन ऑफ एरर, इसको आपको मैं इतना डिटेल में आपको मिलने वाला नहीं है, तो सारी चीज ध्यान से सुनिएगा। इसमें एरर्स होती है 2 टाइप्स की, एक तो फुल मिस्टेक और एक हाफ मिस्टेक। फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक क्या होती है? फुल मिस्टेक यानी कि जो भी आप वर्ड्स लिख रहे हो वो पूरा को पूरा रॉन्ग माना जाएगा। इसके अलावा जो हाफ मिस्टेक वो होती है, आप जो वर्ड लिख रहे हो उसको हाफ किया जाएगा, उसमें 2 में डिवाइड करके वो एरर्स माना जाएगा। वो आप ये चीज आपको समझ में आ जाएगी आगे। सबसे पहले राइट सेंटेंस क्या है, जैसे कि आपको लिखना हुआ है राम इज ए गुड बॉय। अब आपको इस एक एग्जांपल के थ्रू सारी चीज मैं आपको क्लियर करूंगा। राम इज ए गुड बॉय, ये चीज आप ध्यान से देख लीजिएगा सेंटेंस। इस सेंटेंस को आपको टाइप करना है, और आप किस तरीके से इसमें किस किस टाइप की एरर करते हो वो चीज आपको बता रहा हूं मैं। तो सबसे पहले फुल मिस्टेक में आप क्या करते हो, आपको लिखना है राम इज ए गुड बॉय। अब आप कई बार लिखते ओमिशन मिस्टेक क्या होती है? फुल मिस्टेक, ओमिशन वाली मिस्टेक फुल मिस्टेक में आती है। ओमिशन मींस कोई वर्ड आप लिखना भूल जाते हो, जैसे राम इज ए गुड बॉय और आपने लिखा राम इज ए बॉय, तो आपने गुड लिखना भूल गया, ठीक है। तो आपने गुड लिखना भूला, तो गुड में कितने लेटर्स है? 4 लेटर है, तो आपकी 4 स्ट्रोक या 4 एरर्स मानी जाएगी, ठीक है। कई बार स्ट्रोक आपको इंस्ट्रक्शन में लिखा होगा 4 स्ट्रोक या 4 एरर्स, ठीक है। तो ये आपकी जो आपने जो गुड वर्ड नहीं लिखा है, आप ओमिशन कर दिया किसी वर्ड का, यानी कि आपने कोई वर्ड छोड़ दिया, तो वो जितने भी लेटर्स छोड़े आपने, वो सारे के सारे फुल मिस्टेक माने जाएंगे, यानी कि 4 लेटर आ रहे हैं इसमें, तो 4 एरर मानी जाएगी। ये आपके 4 एरर इंक्लूड हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा फुल मिस्टेक में और क्या होती है आपकी? फुल मिस्टेक में सब्स्टिट्यूशन क्या होता है? आपको लिखना कुछ और है और आप कुछ लिख और देते हैं, ठीक है। जैसे राम इज ए गुड बॉय और आपने लिख दिया राम आर गुड बॉय, तो इच की जगह पे आपने आर लिख दिया, तो आपकी मिस्टेक ये जो है पूरी की पूरी मिस्टेक मानी जाएगी। इसमें लेटर कितना आ रहा है? 3, ये 3 पूरे के पूरे तीनों स्ट्रोक 3 स्ट्रोक या 3 एरर्स माने जाएंगे। यानी कि आपने 4 जो एरर ये की और इसके अलावा 3 एरर ये की, 4 + 3 7 एरर आपके इंक्लूड हो गई, ठीक है। और तीसरी टाइप की एरर्स होती है एडिशनल। आप कुछ एक्स्ट्रा वर्ड लिख देते हो, जैसे राम इज ए गुड बॉय आपको लिखना था और आपने लिख दिया राम इज ए वेरी गुड बॉय, जबकि वेरी तो आपको जो पैराग्राफ्स दिया जाएगा उसमें वेरी लिखा ही नहीं है और आपने वेरी लिख दिया एक्स्ट्रा। तो ये जो 4 एरर्स ये भी मानी जाएगी, क्योंकि ये पूरी मिस्टेक मानी जाती है। तो ये जो आप इस टाइप की मिस्टेक सबसे ज्यादा आपको नुकसानदायक होती है, कौन सी? एक तो
ओमिशन जो आप वर्ड लिखना भूल जाते हो, कभी भी लिखना मत भूलना, वो सारी की सारी मिस्टेक मानी जाएगी पूरे वर्ड्स। सब्स्टिट्यूशन, कुछ एक्स्ट्रा वर्ड उसकी जगह पे दूसरा वर्ड लिख देते हो, जैसे कि इच की जगह पे आर, और एडिशनल यानी कि कुछ एक्स्ट्रा वर्ड लिखते हो, तो ये तीनों एरर सबसे ज्यादा डेंजर होती है, पूरा का पूरा फुल मिस्टेक मानी जाती है। इसके अलावा बात करते हैं अपन हाफ मिस्टेक की। हाफ मिस्टेक की अगर बात करें तो इस तरीके इसमें कैसे कैलकुलेट होता है, जैसे कि आपको लिखना है राम इज ए गुड बॉय, वही सेंटेंस है, आपने लिख दिया राम बगैर स्पेस दिए इज लिख दिया साथ में, और बाकी गुड बॉय, यानी कि आप राम इज दोनों के बीच में स्पेस देना भूल गए, ये दोनों पास पास में लिख दिया, आपने स्पेस नहीं दिया, तो अब ये एरर्स है ना। तो राम इज, इसमें 5 लेटर्स आ रहे हैं, 5 को 2 से डिवाइड किया जाएगा, यह तो आएगा 2.5 की आपके एरर मानी जाएगी। तो आपने अगर स्पेसिंग की गलती की है तो जो बगैर स्पेस आपने दिए, कोई 2 वर्ड जोड़ दिए, स्पेस को नहीं दिया और 2 वर्ड जोड़ दिए, तो सारे वर्ड्स को काउंट करके उसमें 2 का डिवाइड, हाफ मिस्टेक यानी कि 2 का डिवाइड करके 2.5 की एरर मानी जाएगी, ठीक है। और इसके अलावा आपने स्पेलिंग मिस्टेक की है तो भी आपको मतलब हाफ एरर सी मानी जाएगी। जैसे राम इज ए गुड बॉय, आपने गुड की स्पेलिंग GOOD नहीं करके GOD कर दिया, यानी कि राइट स्पेलिंग क्या थी, गुड थी। गुड में कितने आ रहे थे, 4 वर्ड्स आ रहे थे, तो उसको 2 से डिवाइड करके यानी कि 2 आएगा, तो आपके 2 एरर मानी जाएगी, यानी कि हाफ मिस्टेक मानी जाएगी। इसके अलावा कैपिटलाइजेशन, सबसे ज्यादा मिस्टेक इसी में होती है। जैसे राम इज ए गुड बॉय, अब राम में आर था जो कैपिटल लेटर में था, लेकिन आपने राम कैसा लिखा, छोटा लिखा, तो छोटा लिखा, तो ये सारी जो है पूरा वर्ड्स आपके हाफ मिस्टेक में माना जाएगा। ओनली आपने आर मतलब जो स्मॉल लिखा, तो ये ओनली 1 मिस्टेक नहीं है, इसमें स्पेलिंग कितने, स्पेलिंग में लेटर आ रहे 3, तो 3 को 2 से डिवाइड करके 1.5 का एरर मानी जाएगी, ठीक है। तो ये तो नॉर्मली आपका अगर होती है तो आपके कम ही मतलब नंबर्स कटेंगे। एक तो स्पेसिंग की गलती, इसके अलावा स्पेलिंग मिस्टेक की गलती, इसके अलावा कैपिटलाइजेशन यानी कि आर बड़ा लिखना था छोटा लिख दिया, छोटा लिखना था आपने बड़ा लिख दिया, तो ये जो आपके हाफ मिस्टेक में मानी जाएगी, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ एरर्स वैसे अलाउ भी होती है, एरर अलाउ होती है आपके परसेंटेज में, आपकी कैटेगरी के हिसाब से, आप OBC हो, SC ST हो, जनरल हो, आपको परसेंटेज के हिसाब से आपके एरर्स जो है अलाउ होती है। जैसे कि जो DU पोस्ट होती है, DU पोस्ट होती है, उसमें 5%, 7%, और मतलब अन कैटेगरी के लिए 5% और अदर्स के लिए 7%, OBC SC ST के लिए 7%, और LDC पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए 7%, और बाकी वालों के लिए 10%, OBC SC ST वालों के लिए। तो ये जो एरर्स है परसेंटेज में आपको अलाउ होती है। अब ये कैसे आपको काउंटिंग होती है एरर्स परसेंटेज में, वो देखते हैं अपन। तो आपने जितने भी एरर्स किए, आपने अभी मैंने बताया था डिप्रेशन, स्ट्रोक वगैरह सारी, उसको काउंट करके क्या करेंगे, वो ये जो एरर्स है आपने जितनी भी एरर्स की उसको ऊपर लिखकर उसमें जितनी भी टोटल की डिप्रेशन थी, जैसे कि आपको 15 मिनट में 2000 वर्ड्स या 1750 वर्ड्स या 1500 जो मतलब लेटर्स हैं, सॉरी वर्ड्स नहीं लेटर्स, डिप्रेशन, वो अभी आपको मैंने बताया था, E मीन्स एक डिप्रेशन है, एक बटन दबा दो तो ये 1 डिप्रेशन, ये सारे डिप्रेशन को डिवाइड में करके 100 से परसेंटेज निकालेंगे, और उसके हिसाब से आपको एरर अलाउ होती है। जैसे 5%, 7%, जितनी भी एरर अलाउ होती है वो एरर आपको वैलिड होती है। इससे ज्यादा आप करते हो तो आपके लिए जो मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें आप फाइनल में से बाहर हो जाओगे। तो ये सबसे ज्यादा पॉइंट्स आपके एरर्स वाला मतलब इम्पोर्टेंट रोल करता है आपके सिलेक्शन में, इसलिए मैंने आपको डिटेल में बताया, ठीक है। इसके अलावा अदर्स पॉइंट है जो आपको स्पीड में बता देता हूँ। आपको एक डेमो टेस्ट दिया जाएगा, उस डेमो टेस्ट में आपको फटाक से क्या करना है, सारी जो कीज होती है कीबोर्ड्स पे, उस सारी जो कीज बटन जो सिस्टम है आपका कंप्यूटर, उसको चेक करना है, सारे बटन होते हैं आपको प्रेस कर देना, ठीक है। आपको जो डेमो में वो पैराग्राफ दिया जाता है वो तो आपको टाइप करना है, इसके अलावा ABCD और नंबर्स है, सारे एक बार बटन प्रेस करके चेक कर लो आपके सही है या नहीं है। अगर सही है, सही नहीं है तो आप चेंज कर सकते हो अपना कीबोर्ड। आप अपने जो इन्विजिलेटर होता है उसको कीबोर्ड चेंज करने के लिए हाथों हाथ बोलो, 2 मिनट का ही आपको डेमो टेस्ट मिलेगा। उस 2 मिनट में आपको सारे वर्ड्स जो बटन्स है चेक करना है, इधर उधर फालतू का टाइम वेस्ट मत करना, ये चीज अभी माइंड में सेट कर लेना आपको, ठीक है। इसके अलावा बहुत से स्टूडेंट के डाउट्स होते हैं, सर बैक स्पेस अलाउ है या नहीं है। अगर आपने मतलब टाइम से पहले, जैसे 15 मिनट का टेस्ट है और आपने 12 मिनट में फिनिश कर लिया, तो लास्ट के 3 मिनट्स में आप बैक स्पेस का यूज करते हुए
तो वो जो बचा हुआ टाइम है आपको पूरा पैराग्राफ वापस से पढ़ लेना है, उसमें जो भी एरर्स रह जाती है उसको बैक स्पेस यूज करते हुए उस एरर्स को हटा के वापस करेक्ट स्पेलिंग लिखनी है, और उसके बाद टेस्ट सबमिट करके आपको जो टेस्ट देते हैं उसका प्रिंट लेना है। ठीक है, एक बार सबमिट करने के बाद उसमें आप बैक स्पेस करके कोई करेक्शन नहीं कर सकते हो, तो आपको सबमिट नहीं करना है टेस्ट को, और सारी चीज आपको वापस देख के करेक्शन करनी है स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह हो तो। इसके अलावा सबसे ज्यादा जो है फॉर चेंज पैसेज, आप जब पैसेज मतलब जो आपको टेस्ट दिया जाएगा तो उसमें आपके करीबन 3 पैराग्राफ होंगे। ठीक है, और जब भी पैराग्राफ स्टार्ट होता है तो उसमें जो पहली लाइन होती है उसमें हल्का सा सबसे पहले जो पहली लाइन होती है उसमें थोड़ी सी जगह छोड़ी जाती है, उसके बाद लाइन स्टार्ट होती है, उसके बाद ऐसे कंटिन्यू पैराग्राफ्स होता है। तो ये जो सबसे पहले जो जगह छोड़ी जाती है, ये जगह आपको या स्पेस है या टैब है, वो चीज आपको खुद को डिसाइड करनी होगी। आपको जब पेपर दिया जाता है तो उसमें आपको देखना है कि जो पहली लाइन होती है उसमें एक स्पेस देकर फिर स्टार्ट की गई है या एक टैब यूज करके हुआ है, क्योंकि टैब में 5 स्पेस का मतलब डिफरेंस होता है। ठीक है, आप या तो 5 स्पेस दबाओ या एक टैब दबाओ, तो आपको ये डिसाइड करना है कि उसमें टैब का स्पेस है या ओनली 1 स्पेस है। तो ये चीज आपको स्पेस और टैब में डिफरेंस देखना है कि पहली लाइन में जो पैराग्राफ्स है वो कैसे है दिया हुआ है, उसके हिसाब से आपको यूज करना है। इसके अलावा जो पैराग्राफ चेंज कर रहे हो वो तो आपको एंटर से चेंज करना है, वो चीज आपको पता ही है। इसके अलावा अगर आपने टेस्ट जो फॉर्म भरा था, आपने फॉर्म फिल किया था, उसमें आपने अगर कोई मीडियम हिंदी या इंग्लिश ऑप्ट नहीं किया, आपने चूज नहीं किया, तो आपके बाय डिफॉल्ट इंग्लिश में पेपर आएगा। और अगर आपने कोई हिंदी या इंग्लिश दोनों में से कोई चूज कर रखा है पहले से, तो उसमें ऑलरेडी आपके आ जाएगा। ठीक है, नहीं किया आपने चूज तो आपके इंग्लिश में आएगा। इसके अलावा सबसे ज्यादा जो सेंटेंस लिखने में गलती होती है, आप जो कंटिन्यू सेंटेंस लिखते हो, जैसे राम इज अ गुड बॉय, ही इज ए स्टूडेंट, इसको कई बार अभी तक स्टूडेंट को सबसे ज्यादा यही गलती होती है, और ये भी चीज क्लियर नहीं है। जैसे राम इज ए बॉय, उसके बाद डॉट यूज करना है, उसके बाद एक स्पेस देके फिर वापस दूसरा सेंटेंस स्टार्ट करना है। बहुत से लड़के जैसे राम इज अ गुड बॉय डॉट लगा स्पेस, उसके बाद डायरेक्टली सेंटेंस स्टार्ट कर लेते हैं और स्पेस देते ही नहीं है। तो डॉट के बाद एक स्पेस होता है, उसके बाद दूसरा सेंटेंस स्टार्ट होता है। ठीक है, ऐसे ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहे, इसलिए इसके लिए आपको चैनल से जरूर जुड़िएगा ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।